हेलो फ्रेंड्स, मैं आज आपको वीडियो बताऊंगा जिससे आप किसी भी गेम को या फिर ऐप तो होता नहीं है, किसी भी गेम को हैक कर पा सकते हैं। अनलिमिटेड कीज पा सकते हैं, सभी सर्वरों में अनलिमिटेड रुपए पा सकते हैं। तो मेरे पास एक गेम भी है कैटापुल्ट किंग, उसमें हमें बहुत सारे उचिन होते हैं, मैजिक पोशन वो भी है। तो मैं आज आपको सिखाऊंगा। तो फ्रेंड्स चलते हैं। उसके लिए सबसे पहले आपको अपना कोई ब्राउज़र खोलना पड़ेगा। देखिए मेरे पास तो सिर्फ एक ही ब्राउज़र है, मतलब दो ब्राउज़र है। एक तो क्रोम को मैंने खोल लिया। ओके, खुल रहा है। अब इसमें आपको सर्च करना है, जैसे आपको करना है सबवे, ऐसा आपको सर्च करना है और फिर आपके पास आपको बस ये सब सर्च करना है, सबवे सर्वर हैक मोड एंड ठीक है। फिर आपको नीचे चलिए और नीचे चलिए। आपको जो भी लिंक ठीक लगे आप उसको खोल लीजिए, जैसे लिंक आप हमेशा इंतज़ार करते हैं। तो मैं तो एंड्रॉयड एक ही करता था, आज नहीं आया। मैं किसी भी का कर लेता हूँ। देखिए अभी शुरू हो रहा है, हम लिंक में पहुँच गए हैं। उसके बाद आ रहा है यहाँ पे, आपको दिख रहा होगा डाउनलोड का ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक कर देना है। ओके, इसके बाद डाउनलोड फ्री पर कर देना है। फ्रेंड्स मेरा तो हो चुका है, इसलिए मैं तो बाहर जा रहा हूँ। ओके पर आप क्लिक कर दीजिएगा, पर मेरा हो चुका है इसलिए मैं बाहर जा रहा हूँ। तो फिर आपके पास एक ऐप तो ज़रूरी होगा, ना हो तो ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड्स, ओके देखिए मेरा ये है, तो इस पर ओके कीजिए। ओके फिर नेक्स्ट करके इंस्टॉल कर लीजिए। मैं इंस्टॉल नहीं था, इंस्टॉल किया था आपको दिखाने के लिए। तो फ्रेंड्स अब ये इंस्टॉल होगा। मैं वीडियो को थोड़ा सा कट कर लेता हूँ जब तक इंस्टॉल। फ्रेंड्स तो मेरा हो गया है, मैं उसको इसका टर्न पर क्लिक कर दीजिए। मैं इसका गेम प्ले मतलब ये कैसा हुआ है मैं उसका बाद में बताऊंगा, क्योंकि ये वीडियो मैं इतना लंबा नहीं करना चाहता, सिर्फ 3-4 मिनट का ही करना चाहता हूँ, क्योंकि मेरे पास अभी समय नहीं है। तो बाय फ्रेंड्स, सॉरी मैं 1-2 दिन से वीडियो नहीं भेज पा रहा था। तो बाय फ्रेंड्स, मिलेंगे अपने अगली वीडियो सबवे सर्वर के गेम प्ले में, वो भी 3-4 मिनट की होगी। ओके बाय बाय फ्रेंड्स।